नमस्ते। आज हम बनाएंगे एक ऐसा ड्रिंक जो कि आपको सर्दी, खांसी और कफ की समस्या में आराम दिलाएगा और साथ ही इसके रोज़ सेवन से आपकी इम्यूनिटी भी बढ़ाने में मदद करेगा। तो आइए बनाना शुरू करते हैं। इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ 4 लौंग ली हुई हैं। 1 इंच अदरक के टुकड़े को छोटे टुकड़े में काट के रख लिया है। 4 से 5 काली मिर्च को हल्का सा ब्रेक करके लिया हुआ है। और 5 से 6 तुलसी के पत्ते लिए हैं। 2 गिलास पानी लिया है और शहद लिया है। इसे बनाने के लिए मैंने गैस पर एक बर्तन ले लिया है। अब हम इसमें जो हमने पानी लिया था वो डाल देंगे और अब हम इसे उबालेंगे। अब पानी में उबाल आने लगा है तो इसमें हम लौंग डाल देंगे, काली मिर्च डाल देंगे, साथ ही हम इसमें अदरक डाल देंगे और जो हमने तुलसी के पत्ते लिए थे अब हम वो भी डाल देंगे इसमें और इसे हम ढककर 15 मिनट के लिए मीडियम आंच पर पकाएंगे। 15 मिनट के बाद अब ये ड्रिंक बनकर तैयार है। अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। अब हमारा ड्रिंक ठंडा हो गया है तो हम इसे एक बर्तन में छानकर रख लेंगे। अगर आपको सर्दी, खांसी या कफ की समस्या है तो आप इस ड्रिंक को गुनगुना करके इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर दिन में 2 बार पीजिए। इससे आपकी सर्दी, खांसी और जो कफ की समस्या है वो बिल्कुल एकदम ठीक हो जाएगी। अब मैंने ग्लास में इस ड्रिंक को ट्रांसफ़र किया है और अब मैं इसमें 1 चम्मच शहद डालूंगी। याद रखिए कि आपको इस ड्रिंक को बिल्कुल गुनगुना करके ही पीना है, इससे ज़्यादा गर्म नहीं करना है। और इसमें 1 चम्मच शहद मिलाकर इसे दिन में आप 2 बार पीजिए। और हमारा ड्रिंक बनकर तैयार है। अगर आप इस ड्रिंक का सेवन रोज करेंगे तो इससे आपकी इम्यूनिटी बढ़ाने में भी मदद मिलेगी। तो इसे आज से ही बनाकर पीना शुरू कर दीजिए। ये आपकी हेल्थ के लिए बहुत ही बेनिफिशियल है।